खांसी और फ्लू से परेशान माओं के लिए बेहतरीन टोटका। अदरक सीने को इस तरह साफ़ करता है जैसे कोई एंटीबायोटिक काम करती है। इसे लेने का आसान तरीका ये है कि अदरक को कूटें, फिर छान कर इसका जूस निकाल लें। 1 टीस्पून अदरक का जूस लें। इसमें नीम गर्म 1 टीस्पून शहद शामिल करके बच्चों को दिन में 2 मरतबा दें। अगर बड़े बच्चे हैं और उनको खांसी है तो आप 4 मरतबा भी दे सकते हैं। अदरक एंटीबायोटिक की तरह काम करता है। अपने बच्चों को जितना हो सके मेडिसिन से बचाएं और देसी चीज़ें दें।